तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है भाई आपका अपनी एक और नई वीडियो में। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोलूँगा लाइक कर दो। और आज हम करने क्या वाले हैं भाई, आज हम करेंगे कंपेयर सैमसंग एंड गोवो को। एक है भाई साउंड बार किंग और एक है राइजिंग स्टार। जो स्टार है किसी किसी चीज़ में कमी रह जाती है। तो आपको मैं प्रोडक्ट्स दिखाता हूँ। तो अब प्रोडक्ट्स की बात करते हैं। ये है सैमसंग B550 जो कि 16, 17, 18 हज़ार की रेंज में आता है। और ये काफ़ी एक बहुत ज़्यादा ही कुछ फेमस मॉडल है और जितनी तारीफ़ करें उतनी कम है। इसकी बात करी जाए, ये है गोवो 950। इसको 1 साल पूरे हो चुके हैं और ये ख़राब नहीं हुआ है। हमिंग साउंड की प्रॉब्लम आ जाती है वापस इसमें कभी कभी, पता नहीं कहाँ से आ जाती है अचानक से, बट उसके अलावा अभी तक मेरे को इसमें कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई। और लाउडनेस यार दोनों की मतलब ऑन पेपर बराबर बराबर सी है, बट मेन डिफरेंस कहाँ आता है दोनों में। ये है सैमसंग और इसमें डॉल्बी DTX VTX सब मिलेगा आपको। इसके पीछे लिखा हुआ है, आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये सर्टिफिकेशन लेना कोई मजाक नहीं है, वो भी एक अच्छे लेवल पे, मतलब बिना धोखाधड़ी करे। जैसे ये लिखा है इस पर डॉल्बी ऑडियो DTS X वर्चुअल X HDMI और ये फिर एनर्जी। इसको मेरे को लगता है कि सबसे फालतू की चीज़ है और ये आता है बिना किसी डॉल्बी के, लेकिन फिर भी 5.1 इसका काफ़ी अच्छा काम करता है अपने गोवो 950 का। ये एलेक्सा पे ध्यान मत देना, ये भाई मैं कुछ भी स्टिकर लगा देता हूँ। सेम आपको दिखाता हूँ, जिस तरह ये रखा हुआ है इस तरह के स्टिकर मैं यूज़ कर देता हूँ, तो इसको इग्नोर करेंगे। कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी में अपना सैमसंग B550 हल्का सा आगे चले जाता है, क्योंकि फ्लैश लाइट ऑन करके दिखाता हूँ आपको। आपको दिख रहा होगा इसमें HDMI इन और HDMI आउट, इसमें दो हैं। तो स्टार्ट करते हैं साउंड टेस्ट। दो गाने चलाएंगे NCS, एक चलाएंगे पंजाबी और एक मूवी सैंपल, क्योंकि ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं रखेंगे इसको। तो स्टार्ट करते हैं। बेबी बियर पी के नाचने लगली छम छम। अभी देगा तू जा रहा है। मैं चला जाऊंगा। जा मैं चला जाऊंगा। हाँ जा। मैं सचमुच चला जाऊंगा। चल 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 चल। मैं जा रहा हूँ। अरे तू जा रही। शाम नहीं जेब कतरा है। बाबूराव जी, इसे गलत फहमी है। चले चल 1 2 का फॉलो, चल निकल यहाँ से, चल चल बोला ना, चल। अरे तुम हाथ मत लगा। हाथ क्या, मैं तो पैर भी लगाना। चल यहाँ से। तेरी बात मैं बाबूराव जी से सुनना चाहता हूँ। बाबूराव से सुनेगा ना तू। बाबूराव, मैं देखता हूँ तू यहाँ से कैसे नहीं जाएगा। जरूर जाएगा यहाँ से, साला चोर कहीं का। भैया बजरंगबली की कसम। तो भाई साउंड टेस्ट हो चुका है कंप्लीट और दोस्तों क्लियर विनर है अपना सैमसंग B550। तो आप देख सकते हैं क्या बढ़िया लग रहा है। और यार मेरे को ऐसे कैमरा पकड़ने की आदत इतनी है नहीं, लेकिन फिर भी भाई एक नंबर है भाई सैमसंग। प्राइस के हिसाब से गोवो ने भी परफॉर्मेंस है
बट सैमसंग तो भाई सैमसंग है, इसमें तो कोई कंपटीशन था नहीं, लेकिन भाई फिर भी फन रखने के लिए बनानी तो पड़ती हैं वीडियोस। चलो भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।